मैकेनिक साला रात भर खास रहा था, जाके मेरे बाटली से 2 घुट मार क्या। क्यों, दारू पीने से खांसी चली जाती है क्या? दारू पीने से मेरे बाप का गैरेज चला गया, मेरा सफेद वाला घोड़ा चला गया, मेरा कैब तक के चला गया, खुद मेरा बाप चला गया, तेरी खांसी क्यों नहीं जाएगी रे बेटा। बाबू तेरे तकिया के नीचे की पूरी बाटली पी ले। साला बाबू भाई से सीधा बाबू, साले का एकदम गेम बजाना पड़ेगा, साले राजू कुतरिया। साले का खोपड़ी तोड़